सबसे पहले पावर ऑन करना पड़ेगा। पावर ऑन करना पड़ेगा। सबसे पहले पावर ऑन, हाँ, दूसरा ये बटन दबाना स्टार्ट है, करना है, हाँ। स्टार्ट करने का है। स्टार्ट करने के बाद मुझे कौन कुछ सा, नहीं करना है, कुछ नहीं करना है ऑटोमेटिक मुझे। वो सिलेक्ट हो जाएगा। पहले उसमें कपड़ा डालने का है, हाँ, फिर उसमें डिटर्जेंट उसमें डालूंगी। कंफर्ट डालना है तो साइड में डाल देना है। वाटर वाटर ऑटोमेटिक लेगा वो। ऑटोमेटिक लेगा। ओके, हाँ। एक बार में कितना कपड़ा? 8 से 10 कपड़े। 8 से 10 कपड़ा। हम्म, सिर्फ नॉर्मल जो कपड़ा हमारे घर का होता है वो। वो है। अगर चद्दर हमें लेना पड़े तो चद्दर लेना तो अलग धोना है आपको स्ट्रॉन्ग में, या पहले तो ये स्टार्ट करूँ? हाँ, पावर ऑन कीजिए। पावर